संबलपुर पुलिस पक्षरु जिले में संपूर्ण भाव में बेआईन कफ सिरप कारोबार को मूलपोच सह जिले में निशा निवारण पर बुधवार स्वतंत्र अभियान आरंभ करिछि संबलपुर पुलिस। एही परिप्रेक्षी में संबलपुर पुलिस पक्षरु करा जायथिबा अभियान प्रथम दिन में प्राय 8 लाख टंकार बेआईन कफ सिरप सह मोट 12 जन अभियुक्तों को गिरफ्त करा जायछि। और पाखापाखि 40 हमें से जो अच्छी पाखापाखि जो बंडल टाइप हमें अरेस्ट सीज करिछु। बहुत गुड़ा व्हीकल पाखापाखि 15-16 लाख कफ सिरप सीज। जदि आज जो केस अच्छी स्पेशली आपको हीराकुद हिसाब से जो हमें कहे सेटा एक्चुअली बरगड़ जीवार थिला। हमें चूँकि इनफॉरमेशन थिला सेटा जीवे आगुरी से आसते बहुत कलेक्ट होके एवं जो रेगुलर सबू पश्चिम ओडिशा रे झारसुगुड़ा बरगड़ बोलांगे सबू डिस्ट्रिक्ट मैंने किछि करूछंती। तापर एबे तार मोडस ऑपरेंडी से माने चेंज करि सारंती कि जोठी आसंती सेटा मझिरे गोटे होल्ड करिवे तापर छोटे छोटे भाग रे से माने ताको डिस्ट्रीब्यूट करिवे छोटा व्हीकल रे। तो आमे और आखपाखी डिस्ट्रिक्ट रे सबू मिसी करी गोटे प्लांटा करिछु। देखिबा के मास भीतर हमें भलो रिजल्ट मिलिबो। एही कफ सिरप कोलकाता रु बरगड़ जिला को चोरा चालान हेउथिबा बेले हीराकुद पुलिस रो स्वतंत्र टीम 2400 बोतल कफ सिरप, 2टी बोलेरो गाड़ी, एक स्कूटी सह नगद 3000 टंका जबत करने सहित 12 जन अभियुक्तों को गिरफ्त करिछि। गिरफ अभियुक्त मानक मध्यरु 5 जन अभियुक्तों नाम रे विभिन्न जिले में एकाधिक मामला रही। एने जिला पुलिस मुख्यालय रे पुलिस आईजी हिमांशु लाल और एसपी मुकेश कुमार भामु गणमाध्यम को अधिक सूचना दैछंती। एथिसहित जिले में बुधवार ठारू आरंभ होइतबा ड्रग्स निवारण पर स्वतंत्र अभियान परिप्रेक्षी में जिला पुलिस पक्षरु स्वतंत्र व्हाट्सएप नंबर को मध्य जारी करा जायछि। कंसल्टेंट अभियान स्टार्ट है और ड्रग जो प्रॉब्लम है ड्रग और कोरेक्स बेसिकली कोरेक्स एंड ड्रग एरिया रे बहुत प्रॉब्लम रे और बहुत क्राइम रे ओरिजिन रे क्राइम रे प्रॉब्लम अच्छे। तो आमे संबलपुर एसपी विगत 2 दिन रे स्पेशल टीम लेके बहुत बेसी ड्रग सीजर और कोरेक्स सीजर कर और डिसाइड है कि हमें जो डीजी सर डिसाइड कर ले कि ये अभियान जैसे कंटिन्यू रहे फॉर वन और मोर मंथ्स से पाए कि सबू स्टेक होल्डर जते अच्छी आम सोसाइटी लोक अच्छा बुद्धिजीवी वर्ग अच्छा आपने माने अच्छा सबू लोग मिसिके आम मिसिके केमती प्रॉब्लम को खत्म कर कंसल्टेंट अभियान चलो। संबलपुर संतोषिनी पंडा रिपोर्ट यूबीसी ओडिया।